tell me what you genuinely like these days. What are you reading? What are you watching? What are you liking? I think these times are very interesting. Mm. They're very liberating. Okay. For a person, an artist, anybody who wants to do anything in life. I think, you know, the set professions, that world is over. Mm. If you are an artist, you can just, you know, go into the community of artists. If you are a poet, you have so many people who are following poetry and they can be at one place. Yeah. So there is so much that you can do and enjoy. If you don't let, you know, the rules dictate you, you can actually just go out, set the rules yourselves and live your life and make money. Really. It wasn't like this before. So I'm loving this, these dynamic times. I'm loving it because I know what I don't have to do. Yeah. But I might not be able to say the same for a lot of other people. I'm reading so much. You know, earlier we used to read books, Mithali, and people would either say that, oh, she is the book ka keeda types. Huh. Or they would say that, hey, book padne se kya hoga yaar? Huh. Abhi pata hai kya hua hai, Mithali? Itna kam padte hai na log. कि हम जो थोड़े से पढ़ते हैं वी आर एबल टू शाइन थ्रू आई ऑलवेज से अनलेस यू आर फ्रॉम व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी देन यू कांट यार अंधो में काना राजा सीरियसली आई मीन यू नो दैट इज द थिंग दैट आई हैव लाइक लिटिल बिट आई ऑलवेज टेल अब्बू क्या वक्त आ गया कि लोग मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं उर्दू में एंड आई डोंट इवन नो द लैंग्वेज आई एम स्टिल लर्निंग दैट्स नॉट ट्रू यू नो दैट्स ट्रू मिताली आई एम व्हाट एम आई डूइंग I'm learning and I'm sharing my knowledge. That's all that I'm doing. I can't teach, for God's sake. I don't know the language. But mujhe koi wo Urdu ke bahut scholarly types phone karte, mujhe dar lagne lagta hai. Main khul ke bol deti hu. Please, aap ye samajh lijiyega ki mujhe kuch nahi aata. Mujhe nahi aata. Lekin main group study kar rahi hu. Maine abbu se pucha, seekha, share kar liya. इंतज़ार नहीं किया कि जब मुझे पूरा आ जाएगा तब मैं बताऊंगी पता नहीं कब वक्त आएगा बट अभी मुझे पता है मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ दैट्स ऑल दैट आई एम डूइंग बट इट्स फैसिनेटिंग दैट यू नो यू हैव दैट लिबर्टी ऑफ डूइंग इट वरना तो पहले तो बहुत डांट पड़ती है इन सब चीज़ों के लिए सो या आई मीन द मोर यू रीड द मोर यू रियलाइज दैट It's like, you know, you've discovered gold. Yeah. The more there is ignorance around, your the entire academic bent of mind, analytical bent of mind, objectivity, humanity, everything is just shining through. Actually gives you more conviction to do it. Yeah. You know, because we know we can't go the other way. Yeah. There is no choice. Yeah. So it's a bifurcated world. You choose the right or the wrong. You There's can't, hardly any gray now. You can't close that sentence without, you know, reciting something that's on your mind right now, something you're reading and you want to share. Anything, Saima. Anything. जो भी निकलता है इतना सुंदर और खूबसूरत सुनाई देता है. So let me read Fez then. ठीक है. मुझसे पहले सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग हाँ. I'm going to recite Fez because I think हम बहुत इस चीज़ पे फोकस करते हैं कि कितना कुछ बदल गया, क्या वो नहीं रहा, क्या ये आजकल नया है. इंसान वही रहता है, इमोशंस वही रहते हैं, हालात बदलते हैं, वक्त बदलता है. लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो खूबसूरत चीज़ें हैं वो गायब हो जाती हैं, छुप जाती हैं, मगर गायब नहीं होती. तो अब उसकी तलाश में फिर से निकलना है और क्या करना है. तो फैज़ की ये जो पोइट्री है, जो कि लोग बहुत रोमांटिक पोइट्री समझते हैं क्योंकि वो सिर्फ इतना पढ़ते हैं कि मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, उसमें क्या है, फैज़ यही तो बता रहे हैं ना कि तू ये मत सोच कि तेरी खूबसूरती में कुछ कमी हुई है. नहीं, तू उतनी ही दिलकश है. लेकिन मैं क्या करूं कि मेरा ध्यान भटक रहा है. सो आई एम गोना रिसाइट इट. मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग.
मैंने समझा था कि तू है तो दरख्शा है हयात, इट्स ब्लूमिंग, यू नो, तेरा गम है तो गमे दहर का झगड़ा क्या है, दुनिया के दुखों की कौन परवाह करेगा, तू है तो मेरा ध्यान फिर और कहीं नहीं है, मैंने ऐसा सोचा था। तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात, अब ये बहारें कहीं नहीं जाएंगी, तू है ना, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, तू जो मिल जाए तो तकदीर निगू हो जाए, तुझे पाना ही तो दुनिया का हासिल था, हु केयर्स अबाउट किस्मत, यूं ना था मैंने फकत चाहा था यूं हो जाए, मैं भी नहीं चाहता था कि अब जो हो गया है वो हो जाता, और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा, द कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेजर एंड पेन बढ़ गया है, खुशी और दर्द अब सिर्फ मोहब्बत तक नहीं है, अनगिनत सदियों के तारीख बहिमाना तिलसम रेशमों अतलसों कम ख्वाब में बुनवाए हुए, सदियों से ये जो जादू चल रहा है जिसमें ये जो जख्म है इन्हें सैटन और सिल्क में लपेटा गया, ये अब दिखाई देता है मुझे, परेशान है लोग, बहुत कुछ हो रहा है उनकी जिंदगी में, जा बजा बिकते हुए कूचाओ बाजार में जिस्म खाक में लुथड़े हुए खून में नहलाए हुए सामने नजर आ रहे हैं मुझे, तो दुख है, मैंने सोचा था मेरी जिंदगी में तेरी मोहब्बत के सिवा कोई दुख है ही नहीं, जिस्म निकले हुए अमराज के तन्नूरों से पीप बहती हुई गलते हुए नासूरों से लौट जाती है उधर को भी नजर क्या कीजिए, अब भी दिलकश है तेरा हुस्न मगर क्या कीजिए, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। And I think that's all that life is all about. We'll keep coming back to the beauty of life. It's never going to go out. Magar challenges hain. And I know that your most famous show is Purani Ji. And you are across geographies and geographies with it. And there's one section in it, Saima, which is Meri Page Ki Ek Diary. Haan, Meri Diary Ka Ek Page. Sorry, I'm paraphrasing it wrong. If you had to pen down a thought in your diary at this point in time, what would it be? So it's usually, you know, I sit down and I have a thought in my mind. And I would just like, you know, say it out loud, saying, कभी ये नहीं समझ में आता कि वक्त से हम हैं या हमसे वक्त बनता है, वक्त हमें बदलता है या हम वक्त को बदल देते हैं, वक्त में रफ्तार है या हम रुक गए हैं, वक्त हमें आगे ले जाएगा या हम वक्त को आगे ले जाएंगे, एक गुत्थी है एक कश्मकश, हम साथ हैं या जुदा। Something for our younger generation to think about, I think. I just want to tell them, जिंदगी को समझने का सिर्फ एक तरीका है, आज अब ये जो है इसमें जो हम कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए, और अपने दिल से ये गवाही लेनी चाहिए कि जो हम कर रहे हैं उसमें किसी और का नुकसान तो नहीं, अगर नहीं तो फिर किसी और से पूछने की जरूरत नहीं, फिर उसको कर गुजरिए, और अगर उसमें किसी और का इतना सा भी नुकसान है तो रोक लीजिए, क्योंकि वो उसका नहीं खुद का नुकसान है, बस that's all that I want to tell them. और याद रखिएगा कि जब आप
सच्चाई बोलते हैं तो कुछ याद रखने की जरूरत नहीं रहती. एग्जैक्टली बिल्कुल. और हमको बहुत अच्छे से पता है कि सच क्या है और झूठ क्या है. जमीर के आगे तो और कोई, वो कहते हैं ना, somebody actually told me, जमीर इज लाइक द what do you call that person, जो जो खाते मेंटेन करता है उसको क्या कहते हैं, अकाउंटेंट. हाँ, जमीर इज द अकाउंटेंट. जमीर आपको बता देगा साफ साफ अल्फाज में सही है कि गलत. उसके पास और कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होता. आगे कुछ सोचिए. आप सुनिए उसको. आपने गलत सुना तो जिंदगी में गलत होगा, और सही सुना तो सही और सच के लिए स्ट्रगल जरूरी है. इसलिए नहीं क्योंकि वो हमारी मुसीबत है, इसलिए क्योंकि उसको और स्ट्रांग होना है. तो वो हर्डल्स क्रॉस करने पड़ेंगे, क्योंकि जीतता तो वही है ना जो हर्डल्स क्रॉस करके आगे चला जाता है. गिरने के बाद अगर हम वापस लौट आए तो फिर हम तैयार नहीं थे उस रेस के लिए. तो वो चैलेंजेस और हर्डल्स जो हैं वो बुरे नहीं, अच्छे हैं. What fantastic advice. You know, for anyone who's listening, print this out. Put it on your tag board. Listen to it. Saima, thank you so much. It was lovely, lovely meeting. Actually, you know, one of the persons I've learned so much from. I'm so kind. And seriously, Mitali, I really want to say this, that just keep doing what you're doing, because there are many of us who are learning so much. We're banking on, you know, every little important talk that you're doing. You're documenting what is right and what should be done so well. Just keep doing that. Thank you so much. For letting me into your little world, your beautiful little world. From keep coming. Straight into people's homes and then into their hearts, and then you don't go from there. No, but keep coming. It's such a pleasure. It's such a pleasure. And all the very best. Thank you very much, my dear.